डांसिंग लाइट है। नाम क्या? आज तो निर्वैर का नाम ऑडियो के आधार पर यह लाइट जलेगी। देखिए तो बहुत बड़ी बेशर्मी हो गई। साढ़े निर्वैर का नाम सभी नहीं लिया। एलईडी एनोड में कैथोड में जोड़ के हार्ड लाइनिंग का ट्रांजिस्टर के द्वारा आउटपुट करके ड्राइव आईसी द्वारा करके एडजस्ट कर लीजिए। देखिए साउंड के आधार पर यह लाइट आपको जलेगी। यह एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट हुआ। हम इस लड़की को किसी फंक्शन में नहीं आने देंगे।